हेलो दोस्तों, मैं टोटो बंसल। मैं आज आपको अपने बचपन की वीडियो दिखाता हूँ जिसमें मेरी छोटी सी पूँछ है और नन्हा सा हूँ मैं। ओनली 1 मंथ मुझे यहाँ आए हुए थे। मेरी मम्मा मुझे इसमें बिठाती थी गुड़हल के पेड़ में। मैं गुड़हल के पेड़ में रहता था, ऊपर बैठा रहता। मुझे गुड़हल का पेड़ बहुत पसंद था।